अस्सलाम वालेकुम, मैं नुमान तारिक लाहौर शादरा से जी। ये 4 अदद जोड़े हैं फॉर सेल। पहले नंबर पे ये इंडियन जाक पेयर है, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। कलर स्कीम देखें, ब्रीडर जोड़ा, बहुत ही शानदार जोड़ा है। बंद जोड़ा है, नर के भी और मादी के भी। और ऑरेंज कड़ी वाला नर है, दूसरी जो स्टील कड़ी वाली है वो मादी है जी। बहुत ही खूबसूरत पेयर है, सेम है जैसा नर है वैसी मादी है। आपको अपनी लोकेशन बताता चलूँ। लोकेशन मेरी है लाहौर शादरा, और जो मेरा रब्ता नंबर है 033284909009। बाकी आप पेड़ का शौक़ करें, माशाल्लाह जी मोमिन होके हैं, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। बाकी विज़िट करें, तसल्ली करके जानवरों को फिर ख़रीदें। और ये इस पेड़ का आई क्लोज़अप है जी, माशाल्लाह बहुत ही प्यारी आँखें हैं। और ये जोड़ा नंबर 2 है जी, ये हरा पेयर है, बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। खड़ी तख्ती का पेयर है ये, वाइट आँखें हैं, बहुत शार्प पेयर है, कलर भी सेम है, कमाल चीज़ें हैं। आप विज़िट करके शौक़ करेंगे, इंशाल्लाह आपको मज़ा आएगा। बाकी जोड़े आगे भी बड़े अच्छे हैं, वीडियो को एंड तक देखिएगा, ठीक है जी। जैसा नर है वैसी मादी है, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत चीज़ है। तो माशाल्लाह बाकी पेड़ का शौक़ करें। और लोकेशन मेरी है लाहौर शादरा, ठीक है जी। विज़िट करें, तसल्ली करके जानवर ख़रीदें। ये इस पेड़ का आई क्लोज़अप है, ऊपर वाला नर है, नीचे वाली मादी है। और ये जोड़ा नंबर 3 है जी, ये सियालकोटी चूहा पेड़ है, माशाल्लाह बहुत ही आला जोड़ा है। ये भी बहुत ही सियाने बच्चे हैं, कमाल चीज़ है, ठीक है। पेड़ का शौक़ करें, आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। जिसको मादी को कड़ी पड़ी है ऑरेंज कलर की, ये मादी है, वो दूसरा नर है। बहुत ही कमाल चीज़ें हैं। और मेरा रब्ता नंबर है 033284909009, ठीक है जी। व्हाट्सएप भी इसी पे है। और लोकेशन लाहौर शादरा है। और बहुत ही कमाल जोड़ा है, बहुत ही सियाने बच्चे हैं इसके, अक्लों के बादशाह हैं, माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। ग्रे चोंच, ग्रे पलक, ग्रे पंजे, हर चीज़ कमाल है, बहुत ही प्यारा जोड़ा है। और ये इस पेड़ का आई क्लोज़अप है। और ये जोड़ा नंबर 4 है, ये स्लेटी कमगर है, माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जोड़ा है ये भी। ये जो फ्रंट पे है ये नर है, दूसरी मादी है। और इसको बस है कि मैं इस केज से निकल जाऊं, बहुत ही घबराया हुआ है, माशाल्लाह। बाकी पेयर बहुत अच्छा है। कार्गो आल पाकिस्तान है, ठीक है जी। और कार्गो पूरी ज़िम्मेदारी के साथ होते हैं। मैं आपको फिर अपना रब्ता नंबर बताता चलूँ, 033284909009। लोकेशन मेरी लाहौर शादरा। विज़िट करें, तसल्ली करके जानवर ख़रीदें, ठीक है जी। कार्गो आल पाकिस्तान है, जहाँ मर्ज़ी आप करवा सकते हैं। ये इस पेयर का आई क्लोज़अप है।